Done. Assalamualaikum children. How are you all? Now today we will do some new things as you see on the white board. Now can you recognize which color is this? It's red color. Red carrot, red cherry, red tomato and red strawberry. Now I'm going to explain you how to write date first and then write day when you start your work and write the caption with me and see. Start from the top line, turn. O, start from the second line, turn. L, start from the top line. O, from the second line and turn. U, from the second line and turn. From the second line, go down and turn. Now spell this with me, caption. C O L O U R, color. Now which color we are doing today? It's red color. Now I'm going to explain you how will you write in these four lines. Come on, let's start. R E D, red. Again, R E D, red. Again, R E D, red. Again, R E D, red. Thank you. In this way you try to write in your notebook. Thank you. Assalamu alaikum children. How are you all? Today I am going to explain you about your general knowledge notebook. First write date and day. Date should be inside the margin. Read the caption. Now here is your general knowledge. Open it with me. This is GK Unit 1. GK means General Knowledge Unit 1. Now here you have to write the date. And date should be inside the margin. Do not prolong after the margin. And you have to write day here. Okay. What is this color? Now, when you start your notebook, few things you should keep it in your mind that do not fold the pages of your notebook. Do not put any marks. Keep your notebook very neatly after doing your work. Is that clear to you all? Now, let's start. Now, first read the caption. C-O-L-O-U-R, color. What is this? Color. Now, whenever you write anything, you should read also and then write. It will help you to learn the spelling as quickly as possible. So let's start. Under my R, you have to write R. First, I will show you. Now, first tell me. Can you recognize these colors? Of course, these are red color. Red carrot, red strawberry, and red tomatoes. Okay? So which color we are doing today? Red color. Now let's start writing. And are you ready? Now hold your pencil. Under my R, write down R. Under my E, write down E. Under my D, write down D. What is this? Spell it together. R E D, red. In the same way you will do this third one. R E D, red. See, this way you have to write. Under the letter should be under each letter. Okay, is that clear to you all? Now write till here on the dots. Now I hope everyone has understood. After writing red color till here, you have to, this is your interleaf page. You have to stick red things over here. You can easily get these stickers from the bookshop. Thank you. Assalamu alaikum children.
How are you all? Now today we are going to read Oxford Reading Circle page 15. First I would like to revise difficult words with me which we read in this page. Now cat, repeat cat. Pet, repeat again with me, pet. Air, air. Hen, what is this? Hen. The, the. Bat, bat. Has, has. Hat, hat. What is this? Is. Now read again. Cat, hen, has, pet, the, hat, a, bat, is. Now let's. Here is page number 15. Which page is this? 15. Open your book. Page 15. Now read the caption. Look and say. A, the, is, has. Now let's start reading with me. And remember, when you read, when there is a full stop, you have to stop little bit. Okay. Now let's start reading. Pat has a bat. Don't read like this. Pat has a bat. Just read like me. Pat has a bat. Ann has a pet cat. Ben has a hen and an egg. The hat is on the cat. The egg is in the pan. The ant is on the cap. Now let me explain you this page. Now first sentence, read again. Pat has a bat. What Pat has? He has a bat. Now here is Ann. What Ann has? Ann has a pet cat. See, she has a pet cat. Ben has a hen and an egg. What Ben has? He has an egg and an hen. And a hen. The hat is on the cat. The hat is on the cat. See, here is a cat and it has hat. The egg is in the pan. What is in the pan? Yes, egg. Can you see? The ant is on the cap. Here is the cap and what is this? Ant. Ant is on the cap. In this way, you will read this page. Thank you. Assalamu alaikum children. Today we are going to recite a new poem. What is the title of the poem? Dear Abdullah. Now you have to read the poem with me. Come on, let's start reciting the poem. Are you ready? Let's start. Dear Abdullah had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had some cows, E-I-E-I-O. With a moo-moo here and a moo-moo there, here a moo, there a moo, everywhere a moo-moo, E-I-E-I-O. Dear Abdullah had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had some cats, E-I-E-I-O. With a mew-mew here and a mew-mew there, here a mew, there a mew, everywhere a mew-mew, E-I-E-I-O. Dear Abdullah had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had some chicks, E-I-E-I-O. With a choo-choo here and a choo-choo there, here a choo, there a choo, everywhere a choo-choo. Dear Abdullah had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had some ducks, E-I-E-I-O.
with a quack quack here and a quack quack there. Here a quack, there a quack, everywhere a quack quack. Dear Abdullah had a farm, E-I-E-I-O. In this way you have to recite. Thank you. Now here is your new countdown, second edition. Open your book with me. We will do some more exercise from this book. Now here is page number 4. Count and write. Put the date and day here. Read the second caption. What you have to do, you have to color, count and write in the box. What are these children? Ducks. Count the ducks with me. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Now how many ducks? 8. Now here is the picture of ducks. What you will write in this box? 8 ducks. How many ducks? 8 ducks. Now here are the cones. On what is this cone? These are all cones. 1, 2, 3, 4, 5, 6. How many cones? 6. Now these are stars. Count the stars with me. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 stars. Now, according to the instructions given, you have to color the pictures also. Beak will be red. Okay. In this way, you will color the rest of the pictures. Okay. Thank you. Assalamu alaikum, children. Now, here is your GK notebook, general knowledge notebook. Open your notebook. This is called notebook. Open your notebook with me. Now, here is a new work for you. You have done red things, red color, and in the previous page, here you will write date and day. After writing date and day, read the caption. Here we have to write, I have written any 5 things, write any 5 red things. I have written here 5 things, and you have to write and read with me. Now let's start writing. I have put a dot for your convenience. Now here you will write and read. Come on. Are you ready? Come on. Read and write with me. A double P L E. Apple. You know apple is red in color. Now here is another red thing. Tomato. T O, are you reading with me? Yes, good. T O M A, tomato, tomato. Now, next is, oh, it's the fruit, cherry. C H E double R Y, cherry. Here is plum. P L U M, plum. Now the last is, oh, carrot. C A double R O T, carrot. Okay. Now, in the same way, you will do this column and the last column. After doing your work, children, this is your internet page. You have to stick these red colored things
as apple. You stick the picture of apple here, then tomato, then cherry, then plum and carrot. Do not stick anything on this page where you have written the things. Here you have to stick the things of red color. Thank you. Assalamu alaikum students. Umeed hai aap sab khairiyat se honge. Aaj ka hamara topic hai huruf ki aadi ashkal, jise humne pichle sabak mein padha tha ki hum huruf ki aadi ashkal kis tarah likhte hain. Yahan aapko puri shakal di hui hai, theek hai, aur yahan huruf ki aadi shakal di hui hai, theek hai. तो अब हमसे लिख के देखते हैं कि हम इसे किस तरह लिखेंगे. ये क्या है, कौन बताएगा ये क्या है? ये है ऐन. मैं बताती हूँ, ये है ऐन और इसे ऐन को इस तरह लिखेंगे. ऐन की आधी शक्ल इस तरह होगी, ठीक है. और ऐन के ऊपर कितने नुक्ते होते हैं? ऐन के ऊपर एक नुक्ता होता है. देखिए, अगर हम यहाँ पेंसिल रख के देखेंगे तो ये ऐन की आधी शक्ल मिलती है आपको, ठीक है. तो हमने यहाँ लिखा ऐन. ओह सॉरी, मैंने एक नुक्ता लगा दिया, ऊपर गलत हो गया. ये तो ऐन के ऊपर तो कोई नुक्ता नहीं होता, है ना? ऐन के ऊपर तो कोई नुक्ता भी नहीं होता. तो ये हो गया ऐन. फिर है ऐन. ऐन के ऊपर एक नुक्ता होता है. अच्छा, फिर ये क्या है? ये है फे. ये है फे की पूरी शक्ल और ये है फे की आधी शक्ल. फिर की आधी शक्ल हम इसे किस तरह लिखेंगे? इस तरह गोल घुमाएंगे और नीचे वाली लकीर के साथ मिला देंगे सीधी. और फिर के ऊपर कितने नुक्ते होते हैं? फिर के ऊपर होता है एक नुक्ता. तो अभी हमने, जैसे कि मैंने आपको बताया है कि हमने इसे किस तरह लिखना है, ऐन को और वाइन को और फेक की आधी शक्ल. तो अब हम आपको आपका मोरफरस का पेज नंबर 5 है, अब हम यहाँ लिखेंगे, ठीक है. पेज ये है ऐन. क्या है ये? ऐन. ऐन को हम लिखेंगे इस तरह, टर्न करेंगे और इस तरह ऐन बनाया हमने गोल घुमा के, और ऐसे नीचे लाइन कर देंगे, नीचे लाइन को टर्न कर देंगे. ये हो गया ऐन. ऐन पे कोई नुक्ता नहीं होता, तो हम यहाँ कोई नुक्ता नहीं लगाएंगे. फिर है ऐन. ऐन को हमने इस तरह लिखना है और ऐन के ऊपर क्या होता है? एक नुक्ता होता है. वाइन हमने लिखा इस तरह. ये हो गया आपका वाइन, ठीक है. ये क्या है? फे. फे की आधी शक्ल. चलिए अब आप मुझे बताएं इसे किस तरह लिखेंगे. इसे गोल घुमाएंगे और नीचे से सीधी लकीर. ये हो गया फे. गोल घुमाएंगे और नीचे से सीधी लकीर और इसके ऊपर एक नुक्ता. फिर हमने इसे गोल घुमाया और ऊपर सीधी लकीर, एक नुक्ता. ये हो गया फे, ठीक है. तो आपको आधी शक्ल इतना समझ आई होगी इसमें भी कि ऐन वाइन और फे आपने किस तरह लिखना है. शुक्रिया. किस तरह लिखना है और वाइन के ऊपर क्या होता है? एक नुक्ता होता है. वाइन हमने लिखा इस तरह. ये हो गया आपका वाइन, ठीक है. ये क्या है? फे. फे की आधी शक्ल. चलिए अब आप मुझे बताएं इसे किस तरह लिखेंगे. इसे गोल घुमाएंगे और नीचे से सीधी लकीर. ये हो गया फे. गोल घुमाएंगे और नीचे से सीधी लकीर और इसके ऊपर एक नुक्ता. फिर हमने इसे गोल घुमाया और ऊपर सीधी लकीर, एक नुक्ता. ये हो गया फे, ठीक है. तो आपको आधी शक्ल इतना समझ आई होगी इसमें भी कि ऐन वाइन और फे आपने किस तरह लिखना है. शुक्रिया. अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे. तो आज का हम काम कंटिन्यू करेंगे. हमारी आधी अशकाल हम कंप्लीट कर रहे थे हुरूफ तहजी में. तो बच्चों, ये क्या लिखा है? काफ़. क्या लिखा है ये? काफ़. और काफ़ के ऊपर कितने नुक्ते होते हैं? दो नुक्ते. तो हम इसकी आधी शक्ल किस तरह लिखेंगे? आपको यहाँ इसकी आधी शक्ल दी हुई है, अब हम इसे लिखते हैं. इसे गोल घुमाएंगे और नीचे से टर्न कर देंगे. और इसके ऊपर कितने नुक्ते आएंगे? इसके ऊपर नुक्ते आएंगे दो, ठीक है. फिर हम इसे टर्न करेंगे, गोल घुमाएंगे और नीचे से टर्न कर देंगे. इसे हम गोल घुमा के टर्न करेंगे, ठीक है. और इसके ऊपर कितने नुक्ते हमने लगाए? दो. ये किसकी आधी शक्ल है? काफ की. अब यह है काफ. एक काफ होता है जो जिसके ऊपर दो नुक्ते होते हैं, और एक काफ होता है डंडी वाला काफ होता है, ठीक है. तो अब हम इसे किस तरह लिखेंगे? ये काफ की पूरी शक्ल है, ठीक है. और ये है काफ की आधी शक्ल.
हमने सीधी लकीर करनी है और फिर से नीचे ला के टर्न करना है। फिर हमने सीधी लकीर करनी है, फिर हमने नीचे ला के इसे टर्न करना है। ये क्या लिखा हमने? काफ। फिर ये क्या है? गाफ। गाफ भी काफ की तरह ही होता है, बस इस पर दो डंडियाँ होती हैं, ठीक है। और ये क्या है? ये गाफ की आधी शक्ल है? नहीं, ये है गाफ की आधी शक्ल। इसे हम इसी तरह लिखेंगे, सीधी लकीर और नीचे से टर्न करेंगे और ऊपर एक और लकीर, फिर सीधी लकीर, नीचे से टर्न किया, फिर एक और लकीर। तो ये आपका हो गया गाफ कंप्लीट। तो आपका मोरफोरस का पेज है, पेज नंबर 5 है, ठीक है। मोरफोरस का पेज नंबर 5 आप ओपन करेंगे। अपनी मामा की हेल्प से आपने सबसे पहले तारीख लिखनी है, फिर दिन लिखना है, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे हरूफ़ तहजी के आदि अशकाल लिखेंगे। हमारे पास कौन कौन से हरूफ हैं? काफ, काफ और गाफ, ठीक है। अब हम लिखेंगे काफ। काफ हमने किस तरह लिखना है, मैंने अभी आपको बताया था। मुझे बताएं किस तरह लिखेंगे काफ? काफ हमने गोल घुमाया और नीचे लकीर और दो नुक्ते ऊपर, सही है। फिर हमने राउंड किया इसे और नीचे से टर्न कर दिया और दो नुक्ते। फिर हमने इस तरह किया और ऊपर दो नुक्ते। इस तरह आप लिखेंगे काफ दो नुक्तों वाला, ठीक है। उसके बाद है डंडी वाला काफ। इससे आपने लिखना है इस तरह सीधी लकीर लाएंगे और इस तरह नीचे से टर्न करेंगे। ये काफ की आधी शक्ल है या ये है? ये काफ की पूरी शक्ल है। ये हमने काफ की सीधी लकीर की और नीचे से टर्न किया, हमारा काफ भी कंप्लीट हो गया। फिर ये क्या है? गाफ। गाफ हम इस तरह लिखेंगे, बिल्कुल सेम काफ की तरह, बस ऊपर एक और लकीर आ जाएगी। सीधी लकीर और नीचे से टर्न, ऊपर एक और लकीर, सीधी लकीर, नीचे से टर्न, एक और लकीर। ये हो गया हमारा गाफ भी कंप्लीट। शुक्रिया। अपनी मामा की हेल्प से आपने सबसे पहले तारीख लिखनी है, फिर दिन लिखना है, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे हरूफ तहजी के आदि अशकाल लिखेंगे। हमारे पास कौन कौन से हरूफ हैं? काफ, काफ और गाफ, ठीक है। अब हम लिखेंगे काफ। काफ हमने किस तरह लिखना है, मैंने अभी आपको बताया था। मुझे बताएं किस तरह लिखेंगे काफ? काफ हमने गोल घुमाया और नीचे लकीर और दो नुक्ते ऊपर, सही है। फिर हमने राउंड किया इसे और नीचे से टर्न कर दिया और दो नुक्ते। फिर हमने इस तरह किया और ऊपर दो नुक्ते। इस तरह आप लिखेंगे काफ दो नुक्तों वाला, ठीक है। उसके बाद है डंडी वाला काफ। इससे आपने लिखना है इस तरह सीधी लकीर लाएंगे और इस तरह नीचे से टर्न करेंगे। ये काफ की आधी शक्ल है या ये है? ये काफ की पूरी शक्ल है। ये हमने काफ की सीधी लकीर की और नीचे से टर्न किया, हमारा काफ भी कंप्लीट हो गया। फिर ये क्या है? गाफ। गाफ हम इस तरह लिखेंगे, बिल्कुल सेम काफ की तरह, बस ऊपर एक और लकीर आ जाएगी। सीधी लकीर और नीचे से टर्न, ऊपर एक और लकीर, सीधी लकीर, नीचे से टर्न, एक और लकीर। ये हो गया हमारा गाफ भी कंप्लीट। शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज का हमारा उनवान है जो हम कंटिन्यू कर रहे हैं आदि अशकाल का, ठीक है। हमारे ये हरूफ रहते हैं, ठीक है। तो ये कौन सा हरूफ है, कौन बताएगा? ये है लाम। क्या है ये? लाम। और ये क्या है? मीम, नून, हा, छोटिए और बड़िए, ठीक है। तो अब हमें लिखना है लाम की आदि शक्ल। अब हम मुझे बताएं लाम की आदि शक्ल किस तरह लिखेंगे? ये रही लाम की आदि शक्ल, इन्होंने हमें लिख के दी हुई है कि हमें किस तरह लिखनी है। पहले आप नीचे से सीधा लाएंगे इसे और यहाँ से टर्न करेंगे, सही है। नीचे से सीधा लाए,
ऊपर से सीधा लाएंगे और नीचे से थोड़ा सा टर्न करेंगे। ये हो गई राम की आधी शक्ल, ठीक है। फिर है मीम। अब हम लिखेंगे मीम इस तरह। हम किस तरह लिखेंगे मीम? इस तरह। ये हो गया मीम। फिर क्या है? नून। नून हमने लिखा इस तरह। और नून में कितने नुक्ते होते हैं? एक नुक्ता होता है नून के पेट में। ये हो गया नून। फिर है हे। हे को हम इस तरह नहीं लिखेंगे, हे की आधी शक्ल हम लिखेंगे इस तरह, क्योंकि जब हम है लिखते हैं तो हम है को ऐसे लिखते हैं ना, ऐसे लिखते हैं ना। तो हम लिखेंगे है को इस तरह, ओके। और नीचे इसके ये करेंगे, ठीक है। ये हो गया आपका हे। फिर है छोटिए। छोटिए भी हम इस तरह नहीं लिखेंगे, इसे हम लिखेंगे इस तरह और इसके नीचे आएंगे दो नुक्ते, ठीक है। छोटिए भी हम इस तरह लिखेंगे और बड़िए भी हम इसी तरह लिखेंगे, ऊपर से सीधा लाएंगे, नीचे से टर्न करेंगे और घुमा देंगे, ठीक है। ये आपका हो गया छोटिए। तो बच्चों, अब आपका मोर फॉर अस का पेज नंबर 5 है, आपने इसे ओपन करना है। और आपको ये हरूफ दिए गए हैं लाम, मीम, नून, हे, छोटिए और बड़िए, ठीक है। इसके आपने आधे अशकाल लिखनी है, क्योंकि मैं आपको समझा चुकी हूँ आपने किस तरह लिखना है। अब हम यहाँ लिखेंगे, ठीक है। लाम को हमने किस तरह लिखना था? ऊपर से सीधी लकीर लानी थी और नीचे से टर्न करना था थोड़ा सा। ऊपर से सीधी लकीर लानी थी और नीचे से थोड़ा सा टर्न करना था। अलिफ की तरह हमने इसे लाना था और नीचे से घुमा देना था, नीचे से घुमाना था इसे, ताकि ये लाम की शक्ल बन जाए आधी। फिर है मीम। मीम लिखेंगे इस तरह। किस तरह लिखेंगे मीम? को घुमा के और ऐसे करेंगे। ये आपका हो गया मीम। मीम की आधी शक्ल, ये है मीम की पूरी शक्ल, ठीक है। ये है नून। क्या हम नून इसी तरह लिखेंगे? नहीं, हम नून इस तरह नहीं लिखेंगे। नून आएगा इस तरह। और नून के पेट में कितने नुक्ते होते हैं? एक। तो इसमें हम नुक्ता भी लगाएंगे, ठीक है, इस तरह। ये आपका हो गया नून कम्प्लीट। पे है हे। अब हम इसे लिखेंगे इस तरह। ये है हे की आधी शक्ल, जिस तरह मैंने आपको बताया कि हम है किस तरह लिखते हैं, उसमें लिखते हैं ना हम, तो ऐसे ही हम इसमें भी लिखेंगे। छोटी बड़ी हम इस तरह लिखेंगे, इससे यह है, इसके नीचे आएंगे दो नुक्ते, ये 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 है ये, ठीक है। तो आपकी हुरूफ़ तहजी कम्प्लीट हो गई है आज, और हुरूफ़ तहजी में आधी अशकाल कम्प्लीट हो गई है। अब आपने इसकी प्रैक्टिस करनी है ताकि आपको ये अच्छी तरीके से आ जाए। शुक्रिया। हम यहाँ पे हुरूफ़ तहजी के आधी अशकाल लिखेंगे। हमारे पास कौन कौन से हुरूफ़ हैं? काफ, काफ और गाफ, ठीक है। अब हम लिखेंगे काफ। काफ हमने किस तरह लिखना है? मैंने अभी आपको बताया था, मुझे बताएं किस तरह लिखेंगे काफ। काफ हमने गोल घुमाया और नीचे लकीर और दो नुक्ते ऊपर, सही है। फिर हमने राउंड किया इसे और नीचे से टर्न कर दिया और दो नुक्ते। फिर हमने इस तरह किया और ऊपर दो नुक्ते। इस तरह आप लिखेंगे काफ दो नुक्तों वाला, ठीक है। उसके बाद है डंडी वाला काफ। इससे आपने लिखना है इस तरह, सीधी लकीर लाएंगे और इस तरह नीचे से टर्न करेंगे। ये काफ की आधी शक्ल है या ये है? ये काफ की पूरी शक्ल है। ये हमने काफ की सीधी लकीर की और नीचे से टर्न किया, हमारा काफ भी कम्प्लीट हो गया। फिर ये क्या है? गाफ। गाफ हम इस तरह लिखेंगे, बिल्कुल सेम काफ की तरह, बस ऊपर एक और लकीर आ जाएगी, सीधी लकीर और नीचे से टर्न, ऊपर एक और लकीर, सीधी लकीर नीचे से टर्न, एक और लकीर। ये हो गया हमारा गाफ भी कंप्लीट। शुक्रिया। अपनी मामा की हेल्प से आपने सबसे पहले तारीख लिखनी है, फिर दिन लिखना है, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे हरूफ तहजी के आधी अशकाल लिखेंगे। हमारे पास कौन कौन से हरूफ हैं? काफ, काफ और गाफ, ठीक है।
अब हम लिखेंगे काफ। काफ हमने किस तरह लिखना है, मैंने अभी आपको बताया था। मुझे बताएं किस तरह लिखेंगे काफ। काफ हमने गोल घुमाया और नीचे लकीर और दो नुक्ते ऊपर, सही है। फिर हमने राउंड किया इसे और नीचे से टर्न कर दिया और दो नुक्ते। फिर हमने इस तरह किया और ऊपर दो नुक्ते, इस तरह दो नुक्तों वाला, ठीक है। उसके बाद है डंडी वाला काफ। इससे आपने देखना है इस तरह सीधी लकीर लाएंगे और इस तरह नीचे से टर्न करेंगे। ये काफ की आधी शक्ल है, या ये है, ये काफ की पूरी शक्ल है। ये हमने काफ की सीधी लकीर की और नीचे से टर्न किया, हमारा काफ भी कंप्लीट हो गया। फिर ये क्या है, गाफ। गाफ हम इस तरह लिखेंगे, बिल्कुल सेम काफ की तरह, बस ऊपर एक और लकीर आ जाएगी, सीधी लकीर और नीचे से टर्न, ऊपर एक और लकीर, सीधी लकीर नीचे से टर्न, एक और लकीर। ये हो गया हमारा गाफ भी कंप्लीट। शुक्रिया। नीचे से घुमा देना था, नीचे से घुमाना था इसे ताकि ये लाम की शक्ल बन जाए आधी। फिर है मीम। मीम लिखेंगे इस तरह, इस तरह लिखेंगे मीम, को घुमा के और ऐसे करेंगे। ये आपका हो गया मीम, मीम की आधी शक्ल। ये है मीम की पूरी शक्ल, ठीक है। ये है नून। क्या हम नून इसी तरह लिखेंगे? नहीं, हम नून इस तरह नहीं लिखेंगे। नून आएगा इस तरह, और नून की पेट में कितने नुक्ते होते हैं? एक। तो इसमें हम नुक्ता भी लगाएंगे, ठीक है, इस तरह। ये आपका हो गया नून कम्प्लीट। पे है हे। अब हम इसे लिखेंगे इस तरह। ये है हे की आधी शक्ल, जिस तरह मैंने आपको बताया कि हम है किस तरह लिखते हैं, उसमें लिखते हैं ना हम, तो ऐसे ही हम इसमें भी लिखेंगे। छोटी बड़ी हम इस तरह लिखेंगे, इससे यह है, इसके नीचे आएंगे दो नुक्ते। ये है ये, ठीक है। तो आपकी हुरूफ़ तहजी कंप्लीट हो गई है आज, और हुरूफ़ तहजी में आधी अशकाल कंप्लीट हो गई है। अब आपने इसकी प्रैक्टिस करनी है ताकि आपको ये अच्छी तरीके से आ जाए। शुक्रिया। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته प्यारे बच्चों, आज की क्लास में हम सुभानी कायदा पढ़ेंगे। सबक नंबर एक, हुरूफ मुफरीदात। बच्चों, कल हमने सबक नंबर हुरूफ मुफरीदात अलिफ से लेकर वा तक पढ़ा था। आज हमारा सबक है आइन से लेकर या तक। पहले हम ताऊज़ तस्मिया पढ़ेंगे, कवायद मखारिज पढ़ेंगे, फिर अपना सबक शुरू करेंगे। तो मेरे साथ पढ़िए, ताऊज़। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। तस्मिया, बिस्मिल्लाह الرحمن الرحيم। سبق نمبر ایک, حروف مفردات। حروف مفردات 29 ہیں, الف سے لے کر یا تک۔ نرمی والے حروف 3 ہیں, ثا ذال و۔ سختی سیٹی والے حروف 3 ہیں, ز سین صاد۔ अपना सबक शुरू करते हैं। अलिफ, बा, ता, सा, जीम, हा, हो, दाल, जाल, रो, ज, सीन, शीन, सो। आई आई वाई।
हम ज या। चले एक और मर्तबा दोहराते हैं, ऐन ऐन फा काफ लाम मीम नून वाव हा हमजा या। जी बच्चों, अब आप इसको घर में याद कीजिए, ठीक है। सदकल्लाहुल अज़ीम फी अमानिल्लाह।